सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मोबाइल हेल्पर। आज के वीडियो में बात करने वाले ओप्पो A3 Pro के फ़ोन में रिंगटोन सेटिंग कैसे करेंगे, इस वीडियो में लाइव करके बताएंगे। सब कुछ कंप्लीट जानकारी बताएंगे। अगर डाउनलोड करके रखे हो लगाना चाहो तो कैसे लगाओगे, सेटिंग को ओपन करना, ऊपर की तरफ आपको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे आ जाना है, साउंड एंड वॉल्यूम का ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर क्लिक करना। इसके बाद गैस यहाँ से वॉल्यूम बढ़ाना चाहते हो बढ़ा सकते हो, या रिंगटोन पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे फर्स्ट वाला ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर क्लिक कर देना है। जो गैस रिंगटोन डाउनलोड करके रखे हो तो यहाँ से आप अपने फ़ोन में लगा सकते हो, या तो गैस जो फ़ोन के साथ रिंगटोन मिलता है यहाँ पे देखने को मिलेगा, जो भी आपको लगाना है यहाँ से लगा पाओ।